ਪੰਮਾ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਵਰਕਰ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਅਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਆਦਾਬ। ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਅਨ ਵੀਰ ਜੋ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਵਟਸਐਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜੋ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਮੇਰੀ ਅੰਬੈਸੀ ਨਾਲ ਕੌਂਸਲਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਜੋ ਓਵਰ ਸਟੇਜ ਜਿਹੜੇ ਅਲੀਗਲ ਬੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਲਿਸਟ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਲ 'ਤੇ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਲਿਸਟ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਓਵਰ ਸਟੇ ਉਹ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਗਈ, ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਮੰਗੇ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਫੋਟੋਕਾਪੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਪਾਸਪੋਰਟ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਜੋ ਅੰਬੈਸੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਣਗੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੈ 21 ਤਰੀਕ ਨੂੰ, 5 ਸਤੰਬਰ ਤੋਂ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਵੇਟ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪਾਸਪੋਰਟ ਜਾ ਕੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਗੇ, ਆਪਣੇ ਸੈਨ ਕਰਨਗੇ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਇਸ਼ੂ ਕਰਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣ ਕੇ ਜੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਜਾਣਗੇ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇਗੀ। ਇਸ ਪੀਰੀਅਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜੋ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਲੀਅਰੈਂਸ ਆਏਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਫਲਾਈਟ ਵਗੈਰਾ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗਰੁੱਪ ਵਾਏ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਢੇ ਜਾਣਗੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਬਾਏ ਵੀਡੀਓ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਅਨ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਵਾਪਸ ਜਾਣਗੇ। ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਅੱਜ ਕਿ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵਿਚਾਰ ਨੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਚੈਨਲ ਆਪਣਾ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, 2 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਇਹ ਚੈਨਲ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਾਸਤੇ, ਸੇਵਾ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਜਾਣ, ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਉਣ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇਹ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਟਿਕਾਣੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਗੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ, ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਲਵਲਾਨ 'ਚ ਆਪਾਂ ਰਹਾਂਗੇ, ਸਾਡੀ ਏਕਤਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਏਕਤਾ। ਅਸੀਂ ਏਕਾਂ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕੋਲ ਹੈ, 25 ਸਾਲ ਮੇਰਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਅਨ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ 'ਚ ਏਕਤਾ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਘਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਵੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਨੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ ਵੀਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ 4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਰੱਬ ਨੇ ਮਿਹਰ ਕੀਤੀ, ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮਿਹਰ ਕੀਤੀ, ਆਪਾਂ ਇਹ ਜੋ ਰਾਸ਼ਨ ਤੋਂ ਇਹ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲਵਲਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇੰਡੀਅਨ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪੂਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਨ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਰਾਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਦੌਰੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਨੂੰ, ਇੰਡੀਆ, ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ, ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼, ਫਿਲੀਪਾਈਨ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਪੰਮਾ ਕਲੱਬ, ਪੰਮਾ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਹੈ ਉੱਥੇ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮਾਰਚ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਸ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਹਾਂ, ਰਾਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨ। ਆਪਣੇ ਜੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਲੋਕ ਜੋ ਕੁਛ ਮਾਲਕ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਘਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। 2 ਮਹੀਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਰਾਸ਼ਨ ਵੰਡਿਆ ਹੈਗਾ, ਬਹੁਤ ਹਰ ਹਫ਼ਤੇ 3-3 ਹਜ਼ਾਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਾਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਉੱਪਰ ਵਾਲੀ ਮੇਅਰ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਬਰਕਤ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਸੇਜ ਗਲਤ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਅਨ ਨੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ, ਕਿ ਮੈਸੇਜ ਕਿਹੜਾ ਸਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਚੈਨਲ, ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਾਰੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਰਕੇ ਕਿ ਇਸ ਸਮੱਸਿਆ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਰਾਹੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਦੀ ਬੋਲਿਆ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਜੋ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਚੋਂ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਕਨੈਕਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੇ ਉਹ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਅੰਬੈਸੀ ਦੇ ਅੰਬੈਸਡਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਅਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਜੋ ਕੰਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਉਹ ਹੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਸਾਰੀ ਲਿਸਟ ਅਸੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, 1000 ਬੰਦੇ ਦੀ ਲਿਸਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ,
जाने तो बाद जो इमीग्रेशन ने दो तीन बारी उन्होंने बोलिया कि हाँ ये सी डी बना के ले आओ तीन चार ये सारी गल गल जो मेरी एम्बैसी नाल हर रोज़ होंदी रहिंदी सी कि इन बारे च कि बहुत फाइनल जाके कल प्रैशर दे नाल अंबैसर साहब दे नाल उन्होंने पूरा उन्होंने कॉल ते गल हुई कि जे जो ओवरस्टे है अपने जो बंदियां दी लिस्ट सी उन्होंने तकरीबन सारियां दी जो ओवरस्टे फ्री है तो फ्री वो उन्होंने तो बाद उन्होंने पासपोर्ट मंगे ने पासपोर्ट हुण तुहानूं पता है कि कल तो आप शुक्रवार तो लॉकडाउन शुरू है शुक्रवार 21 तरीक तो लैके 7 सितंबर तक लॉकडाउन शुरू है इस तो पहला कोई भी सुविधा होएगी कि हाँ पासपोर्ट जिन्हां दे कोल नहीं पासपोर्ट बनाने ने जां वो इवें उन्हां नूं एम्बैसी जाने लई बोलिया जाएगा हजे इस टाइम कोई ना एम्बैसी जाए जिन्हां कोल पासपोर्ट ने वह भी अपने कोल रखण जिन्हां कोल पासपोर्ट नहीं है वह भी एम्बैसी उन्हां दे एमरजेंसी पासपोर्ट बनाएगी। बाकी होर तुहानूं गल दस दईए कि एक होर भी आपां मैं जिहड़ी पहलां आपां जो पासपोर्ट बनाने लई आपां नूं पुलिस रिपोर्ट बनानी पैंदी सी बंदे बहुत खराब होंदे सी एक्सट्रा पैसे खर्च होंदे सी वो भी असी एम्बैसी नाल कौंसलर साहब दे नाल इस टाइम बहुत सारी प्रॉब्लम है वो असी हुण तुसी जो कोई इस टाइम जो इंडिया जाना चाहते ने वो बिना अपने पुलिस रिपोर्ट तो ही पासपोर्ट बन गए। ठीक है तो जो जदों भी आपां तुहानूं दूसरी वीडियो जदों पासपोर्ट बनने शुरू होणगे आपां तुहानूं वीडियो अपलोड करांगे अपलोड करन तो बाद आप नंबर वाई वन नंबर ये नहीं कि उत्थे जाके करोना एक रश करो ठीक है नंबर वाई नंबर आपां उत्थे किस तरीके नाल भेजांगे दूसरी वीडियो असी सानूं सानूं ऑर्डर मिलेगा कि हाँ बंदे आके पासपोर्ट बनाण उस टाइम तुहानूं दस्सांगे। हुण मैं चाहना कि अज तुसीं इकट्ठे होए हो सारे मैं चाहना कि तुहाडियां समस्या तुहाडी प्रॉब्लम हर किसी की मैं एक कल्ले कल्ले वीर को सुना कि मैनू भी पता चले कि असी यह काम कर रहे हैं तो साडियां बैलेंस प्रॉब्लम जो किहड़ियां ने उन्हां दे असी फिर विचार करांगे किस तरह उन्हां दा हल होवे। साडे कम्युनिटी दे जो पंजाबी कम्युनिटी दे मेरे वीर प्रताप सिंह साडे नाल ने मैं चाहांगा कि वह अपने विचार सांझे करन जो भी अपने कम्युनिटी जां उन्हां नूं कुछ प्रॉब्लम ने जां जो उन्हां दे आस पास जो भी वीर रहिंदे ने उस मैनू मैं चाहांगा कि मैनू अपनी प्रॉब्लमां शेयर करन की है कि असी उन्हां दा हल कर सकीए। प्रताप सिंह जी आप सानू पूरा डिटेल दसो कि तुसी पंजाब विच कित्थे रहन वाले हो और इत्थे कित्थे काम करदे हो कदा काम करदे हो ते तुहानूं की प्रॉब्लम आ। खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सब तो पहला तो सारे ही जिन्हें भी साडे लवलान दे विच वीर भैन भरा जिन्हें भी काम करन वास्ते आए पंजाब तो जां इंडिया तो सो सारयां नूं पता ही है कि इत्थों पहला अपने डालर की प्रॉब्लम चल रही ही सो उस तो बाद डालर की प्रॉब्लम सैट नहीं हुई उस तो बाद अपना करोना चल गया काफ़ी मुसीबतों के सामना करना पै रहा सारे सो साडे जिन्हें भी साडे इत्थे सत्कारयोग भाई परमजीत सिंह पम्मा जी जो इत्थे अपना बिजनेस भी करते हैं और साडे सत्कारयोग भाई बाबा मनजीत सिंह जी बाबा जोगिंदर सिंह जी जिन्होंने एक उपराला किया कि आप किसी तरह भी जोड़े साढ़े नौजवान इतने काम कर रहे हैं फसे हुए हैं सो उन्होंने इंडिया पहुँचाया जाए सो बड़ा ही धन्यवाद आ। इस तो पहला सानू अज जानकारी मिली साढ़े परमजीत पम्मा का एक चैनल भी चल रहा इतने लवलान के सो उन्होंने फेसबुक पर एक ग्रुप भी बनाया सो काफ़ी मैं विचार दिना ना चो काफ़ी घट ही दिना मैं ज़्यादा नहीं दिता क्योंकि सुनते आप सब तो पहला आप एक विचार दी सी मैं थोड़े दिन हो गए सब तो पहला तो साडा एकता बहुत जरूरी है क्योंकि एकता दे विच ही बल आ इह साडे गुरुआं ने भी कहा वा क्योंकि जिन्ना तक साडा एकता नहीं आ उन्ना तक आप किसी भी लड़ाई का सामना नहीं कर सकते सो देखो जी सब तो पहला तो सानू एकता जरूरी है जो समय पहला समय दे विच जो भी अज तो 20 साल या 25 साल या 30 साल जो भी लवलान दे विच आया उन्हूं भुल जाओ गां आने वाले समय दे विच सानू ये चाहिए कि साडे जिस तरह परमजीत पम्मा ने यह गल कही सानू भी आने वाले समय दे विच सानू एक इहो जी कमेटी बनाउणी चाहिए कि आने वाले समय दे विच किसी नूं भी मुश्किल का सामना ना करना पवे। सो सब तो वड्डी खुशी की गल यह आ साडे वास्ते कि सानू हौसला दिता सब तो फस्ट टाइम तो मैं बाबा मनजीत सिंह जी नूं अपना नाम लिखवाया सी क्योंकि जदों इहो जे कानूनी कार्रवाई हुंदी आ जां कानूनी इहदे कार्ज हुंदे आ उहनां ते टाइम लगदा ही लगदा है तो जे आपां कहीए भी अज असीं ना दित्ते ते अज फस्ट देणी अपना कोई साडा मसला हल हो जाए क्योंकि कानून देखो एक आपां ना दिंदे आ इंडिया तो भी कार्रवाई हो के आउणी हुंदी आ फिर साडी एम्बैसियां साडे वास्ते ही बैठियां है ना कि दूजियां दे काम करन वास्ते क्योंकि हर कंट्री की एम्बैसी हर कंट्री दे विच हुंदी आ इस करके अपनी इंडिया की एम्बैसी आ धन्नवाद आ जिहड़े साडे आगू बाबा जी जां परमजीत पम्मा जी सारे कर रहे सी सो उहनां दा दिलों धन्नवाद करदे आ कि उन्होंने अपना बिजनेस नूं भी पिछे सुटदिआं एक सारिआं दा साथ दित्ता सो पहलां अपने काटां वाले वीर गए हुण उहनां दा इह मुद्दा वा वी सारे ही अपने परिवारां दे विच जिन्ने भी हैगे इत्थे वर्कर दो नंबर वाले सो आ अपने परिवारां दे विच जाण सो सब तो खुशी की गल्ल इह आ कि सारिआं दी ही ओवरस्टे माफ़ हो गई आ
सो ये तो साडा एक फर्ज बनता है कि जकारे दे आपां पात्र हां उस परमात्मा का जकारा लाउणा साडा बनता है। बोले सो नहाल। सो देखो जी गुरमुखो प्यारो, सब तो पहला तो सानू इन्नी खुशी होनी चाहिए कि जेडे 10 साल ही भावें 20 साल वह अज बंदा वह इंसान अज फ्री जा रहा है, इस तो खुशी वाली गल आपां होर कोई हो नहीं सकती। दूजी गल आप करते हैं कि काफ़ी मैं ग्रुप के देखा जी कोई गलत आंसर भी होंगे आ, तो देखो जी गलत आंसर करने के मसले हल नहीं होंगे ना कि होर उलझते हैं, इस करके आपां कोई भी ग्रुप के जो आप कोई अपनी विचार रखते हैं बड़ी सोच समझ के रखनी चाहिए आ। जिन्ना तक आप किसी को देखते नहीं ना, चाहे बाबा मनजीत सिंह जी आ, बाबा जोगिंदर सिंह जी आ, होर भी जिहड़े आगू साडे वर्कर काम कर रहे हैं जां करवा रहे हैं बैंसियां दे विचों, किसी ते एलीगेशन लाउण तों पहलां सानू 100 वार सोचना चाहिए है कि असी की काम कहना है जां असी उत्ते क्यों गलत आरोप लगा रहे हैं। इस करके मेरी सारयां नूं यही बेनती है भरावां नूं, जे साडे काम अज कर रहे हैं तो यही कर रहे ना कि आपां कीता कुछ भी। सो सानू सारयां नूं इन्हां दा संजोग देना चाहिए है, इन्हां दा साथ देना चाहिए ना कि आपां नूं किंतु परिंतु दे विच पैना चाहिए। सो इन्नियां बेनतियां, सो आपां नूं सारयां नूं चाहिए कि आपां एकता बनाईए। सो चलो असीं जाणा इंडिया, असीं भी जाणा है, जिहड़े रह जांदे ने सो आपां नूं परमजीत पम्मा दा वध तों वध साथ देना चाहिए है और इन्हां दे चैनल दे नाल जुड़ना चाहिए जां जिहड़ा आउण वाले समें दे विच आपां नूं किसी भी मुसीबत का सामना ना करना पवे, वध तों वध साथ दिओ और परमात्मा कृपा करे कि लवलान के हालात सही हो जाए जिहड़े रह जाने आ। चलो आपां ते चले जाना कोई गल नहीं, आपां ते अपने परिवारां दे विच चले जाना, पर जिहड़े रह जाने आ सो अरदास करिया करो कि परमात्मा उन्हां नूं भी तंदुरुस्ती बख्शे। सो इन्नियां ही बेनतियां करदे खिमा दे जा चुके हां, बोलदियां चलदियां गलतियां शलतियां हो जांदियां माफ करना। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। मैं जी अडोनस सिंह सभा गुरुद्वारा साहब तो बोल रहा, बाबा जोगिंदर सिंह जी की बेनती यही है कि जो साढ़े वीर परमजीत सिंह जी, जो साढ़े इंडियन एम्बेसी वाले, जो इन्होंने बड़ा तकड़ा उपराला किया है, क्योंकि इन्होंने उपराले के नाल, क्योंकि इन्होंने साडा जो भी लेबर है इंडिया की बहुत सारा साथ दिता है, गुरु नानक पातशाह जी इन्हों की कृपा कर, चढ़ती कला बख्शिश कर। दूसरी गल ये असी आम इंडियन एम्बेसी का और लबनान की सरकार का परमजीत सिंह जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जो कि इन्होंने उपराला किया, क्योंकि मैं बड़ी बड़ी खुशी वाली गल है सात संघ जी जो कि इन्होंने साड़ी रल मिल के जो 1200 बंद का अपने इंडिया एम्बेसी के नाम गया सी, इन्हों की कृपा सदका चाहे सतगुरु की कृपा सदका जो भी उन्हों की ओवरस्टे है, चाहे 10 साल तो रह लिया, चाहे 20 साल तो उन्हें उसने कार्ड नहीं बनाया, कार्ड लंघ गया, चाहे पासपोर्ट गुआच गया, चाहे कि भी डुमकी आया है, तो इस करके उन्होंने जो भी 1100-1200 बंदे का नाम दिता सी सारे की ओवरस्टे माफ़ हो गई। आप जी ने सतसंग जी बहुत बहुत बधाई होगी, इस खुशी के जयकारा छड़िए फतेह बुलाइए। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। हूँ आप जी जो सतसंग जी दस क्षमा मंगता है, क्योंकि हूँ आप जी के सामने आप बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं इंडियन एम्बेसी का सरदार परमजीत सिंह जी जो कि साढ़े बहुत साथ दे रहे हैं इंडिया का भी, जो भी साढ़े मेरे भरा ने बेनती यही है कि काले ना पिया करो सतसंग जी, तुम जो काले पेंदे हो ना रात को ना तो सानू सौन देंगे हो ना परमजीत सिंह जी सौन दें, क्योंकि उन्होंने भी दुकानदारी का काम है, उन्होंने बड़ा बड़ा तकड़ा सतगुरु जी ने उपराला करते हैं, क्योंकि उन्होंने बड़ा व्डा जो भी सतसंग जी इस लवलान के दुकानदारी का काम है, क्योंकि एक सौदागर ने जिमें मखण शाह लवाणा वो सौदागर होए ने, यह भी सतसंग जी सौदागर ने सानू राशन पानी भी पहुँचाते पे जो लॉकडाउन के सतसंग जी आप जी को पता है परमजीत सिंह जी ने भी और साड़ी इंडियन एम्बेसी ने भी बड़ी मदद की है, क्योंकि उन्होंने भी पैसा दिता गुरुद्वारे 50-50 लाख जी जो परमजीत सिंह ने, इन्होंने सतसंग जी 4 महीने या 6 महीने हो गए इन्हों हर एक भैन भरा सतसंग जी राशन वरता रहे, अज भी बोलते पे ने, अज भी कह रहे हैं जे किसी चीज़ की लड़ जे पैसे की लड़ है पैसा भी लिजा सकता है, जे राशन पानी की लड़ है राशन पानी भी तुम लिजा सकते हो। सतसंग जी असं उन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। बड़ा फतेह। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी। सपाल फ्रॉम केरला एंड आई एम हियर इन लेबनान कम्युनिटी वर्ल्ड मलयाली फेडरेशन प्रेसिडेंट। सो आई वांट टू थैंक्स फॉर फर्स्ट फॉर आवर एम्बसी एंड मिस्टर पम्मा ऑल्सो बिकॉज ही विल डू मोर देन अनदर पीपल डूइंग हिज वेल डूइंग आवर कम्युनिटी एंड आई एम मेनी थैंक्स फॉर मिस्टर पम्मा फर्स्ट एंड So the lockdown is coming to next Friday, and the people, if somebody, if don't have a passport, or if somebody to go won't go into the India, and he won't
to go to India, somebody to come and go see the Mr. Pamma and embassy. Okay, Pamma everything, he will do everything for the people. He can do help and the people, the embassy give the emergency certificate and want to go into the India. And he can do from somebody to come from India to here. The maybe sometimes the poor, some people to come back to here Lebanon, maybe finish the ACAMA or some have any another problem in the company or something. He can do everything. I know this one, this here in Lebanon, we need same Pamma like this one person. Because now I am here 40 years old here in Lebanon. We cannot do something, he will do now. The little time, he will do more than everybody. Okay? So, thanks for everything. And Mr. Pamma, I hands for you. Tiran wale sare Punjabi pravanu, Vaheguru Ji ka khalsa, Vaheguru Ji ki fateh, pyar bhari sat sri akaal. Aaj ithe ikatthe hon da maqsad jo sada main hai, oh aap ji nu pata hai ki sade Pamma Veer Ji ne eh meeting bulai. और से मीटिंग दे विच जो साडा मेन मुद्दा सी वो ये मेन मुद्दा सीगा कि जो साडे पंजाबी भरा इथे लबनान विच रह रहे ने और जिन्हां दे हंगामे एक्सपायर हो चुके ने जां डोंकी वाले ने करोना दे कारण काम ना मिलन करके इंडिया जाण वास्ते जो नाम रजिस्टर्ड करवाए सन अंबैसी दे विच तकरीबन 5-6 महीने पहला सो ये प्रोसीजर जिहड़ा काफ़ी लंबा सीगा और समय समय सिर नवीं लिस्टां बनदियां रहियां और तकरीबन पिछले एक महीने तो लिस्टा जड़ियाँ फाइनल हुई और अंबैसी वाले ने अपना पूरा जोर ला के जो इमीग्रेशन के बच्चों जनरल सिक्योरिटी के बच्चों तकरीबन 900 तो लैके 1000 तक बंद जोड़ उस टाइम माफ करवाई है। सो अज पम्मा जी को फोन सवेरे आया, इन्होंने सानू दस्या हुण। सो साडे वास्ते बड़ी खुशी की गल है कि जो साडे पंजाबी भरा इत्थे मुश्किल विच सन उन्हां दी जो ओस्टे है वो माफ हो गई है। असीं धन्नवाद करते हैं इंडियन अंबैसी का, लबनान की सरकार का, साडे पम्मा वीर जी का, जिन्होंने बड़ा उपराला करके साडे वास्ते ये जो ओस्टे है माफ करवाई है। पम्मा वीर जी समय समय सिर साडे पंजाबी भरावां दी जो इत्थे मुश्किल है उन्हों अपने मीडिया के राही, सोशल मीडिया के राही लोगों तक, सरकार तक बचाते हैं। और पिछले समय के जो करोना के कारण बहुत सारी इन्होंने मदद भी की अपने पंजाबी भरावों की राशन के तौर पर, और उस तो बाद जिन्नियां भी प्रॉब्लम आईया उस प्रॉब्लम नू अपने मीडिया के राही साड़ी सरकार दे कोल और लबनान की सरकार दे कोल रख रहे हैं। सो असी धन्नवाद करते हैं पम्मा जी का और आप सारे पंजाबी भरावों का जिन्हां की मेहनत जिहड़ी है वो रंग लियाई। तुसीं अरदासां कीतियां, हर एक की अरदास सी कि असी छेती तो छेती अपने परिवारों के जाइए। सो जो भी कोई इस तरह का काम होंगे सात संघ सरकार के काम ने, ये कोई ना कोई अड़चन कितों ना कितों पै जाती है। सो जिस तरह आप जी ने पता है कि पहला करोना बीमारी दे करके फिर ये ब्लास्ट हो गया और ब्लास्ट होने करके काम जरा लेट हों गया। सो कल दस दी भी यानी कि गल हुई सी कौंसलर साहब नाल, उन्होंने मैं ये कहा कि जोड़ा साडा फाइनल स्टेज के उत्ते केस पहुँच चुका है, असी एक दो दिन के खुशी की जी खबर देवे। सो कल जो फाइनल होया अज पम्मा जी ने खुशी की खबर दी है। असी एक बार फिर अंबैसी का, इंडियन अंबैसी का, पम्मा जी का धन्यवाद करते हैं जिन्होंने बहुत उपराला करके इस कार्ज न जो है सिरे चाढ़िया। और तुहानू सारे पंजाबी भरावां नू इस मीडियम के राही मैं ये दसना चाहुंना सोशल मीडिया के राही कि हुण आने वाले समय के जिन्हां कोल पासपोर्ट नहीं है उन्होंने जो वाइट पासपोर्ट दिते जाणगे, इन्हां दे कोल पासपोर्ट ने वो अपने पासपोर्ट लेके अंबैसी जाणगे। पर जाना उदों है जदों अंबैसी वाले सानू फोन करनगे, जदों अंबैसी तो सानू फोन आएगा उस तो बाद जो है अगली कार्रवाई शुरू होगी। सो सारिआं ने अपने पासपोर्ट अपने कोल रखने ने, जे किसी नूं वाइट पासपोर्ट मिलिया है वो अपना वाइट पासपोर्ट अपने कोल रखे, जे किसी कोल पासपोर्ट भी नहीं है वाइट पासपोर्ट नहीं अपनी फोटो कापी अपने कोल रखे, क्योंकि जाण तो पहलां वाइट पासपोर्ट जिहड़ा है आप जी नूं इशू किया जाएगा, जिहदे वास्ते कोई पुलिस रिपोर्ट की लोड़ नहीं। केवल जी जो फीस है साड़ी 27,000 लीरा वो फीस लगनी है, वो फीस आप जमा करवा के सानू जो है एमरजेंसी पासपोर्ट जरा सवेरे आप अपलाई करांगे, अगले दिन सानू पासपोर्ट जरा दिता जाएगा। सो सारे पंजाबी भरावां दे
जो ये कार्ज वास्ते इन्ना उपराला किया गया, असीं भी बड़ी भज दौड़ की, पर साडी जिहड़ी भज दौड़ है साध सिंह जी वह कमैना नहीं रखती। पिछले समय के जेल के मुंडे से उन्होंने बहुत अनाप शनाप मेरे बारे बोलिया, जो बोलिया तुहानू सारयां नू पता, तुसीं वीडियो भी देखी। असीं तुहाडे वास्ते इन्नी भज नठ कर रहे हां, और भज नठ करन तों बाद भी साढ़े पंजाबी भरा जिहड़े साढ़े जुत्तियां मारदे ने, सानू गलत बोलते हैं, उदों मन नू बड़ी ठेस पहुँचती है कि असीं तुहाडे वास्ते सी भज नठ करदे हां, और फिर सानू यानी कि नीवां दिखाउण दी कोशिश की जाती है। सो मैं बेनती करांगा तुहानू भी जे किसी नू कोई गलबात हैगी आ, सोशल मीडिया ते ना जाके तुसीं आमणे सामने बह के गल कर सकदे हो। असीं गुरु घर दे वजीर हाँ, दास मनजीत सिंह बड़े समय तो इत्थे गुरु घर सेवा कर रहे, गुरद्वारा गुरु नानक दरबार मदीना सिंह आ। किसी नू कोई गिला शिकवा तुसीं हुण दूर कर सकदे हो, पर इंडिया जाके तुसीं सोशल मीडिया ते कोई इस तरह की गल कहो, उस साडे वास्ते शोभा नहीं दिंदी। सो मैं एक वारी फिर साडे इंडियन अंबैसी दा, भारत सरकार दा, साडे पम्मा वीर जी दा, बाबा जोगिंदर सिंह जी मेरे नाल आए ने, तुहाडा सारे पंजाबी भरावां दा बहुत बहुत धन्यवाद करदा जो आप जी समा कढ के इत्थे आए हो, और वाहिगुरु दे चरणां अरदास करदा परमात्मा सब नू तंदरुस्तियां दे नाल खुशी खुशी सारयां नू परिवार दे विच जाण दा मौका देवे। इह गुरु चरणां विच दा अरदास है। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह। हाँ जी वीर जी, तुसीं सारयां ने अपने विचार सुने ने, बड़ी खुशी होई है कि सारे अपने अपने विचार दिते ने बड़े तरीके नाल, बड़ी समझ सोच नाल। मैनू बहुत उम्मीद है कि असी पहला भी बोलिया है कि ये जड़ा काम है असी बड़े तरीके नाल करके जिहड़े बंदे वापस जाना चाहते ने वो वापस जान, जिहड़े इंडिया तो आना चाहते ने उन्हां लई भी कोशिश कर रहे हैं कि जिहड़े वो वापस आन। यह जिहड़ी फ्लाइट आ रही है 22 तरीक नूं, इहदे विच भी 70 बंदे वापस आ रहे हैं, जिन्हां दे नाल साडी दिन रात गल हुंदी रहिंदी है कि किस तरीके नाल की करना है, और सारयां नूं अच्छे तरीके नाल गाइड करके उन्हां दी क्लीयरेंस अज आ गई है कि वह जिहड़े इस फ्लाइट दे विच वापस आणगे। इस इधरों जो 175 बंदियां दी फ्लाइट है वह फुल होकर जा रही है, अगली फ्लाइट जिहड़ी है ये जल्दी आएगी, और असीं कोशिश करांगे कि लॉकडाउन शुरू होया 21 तरीक नूं ते 2 हफ्ते तक हो सकता है एक्सटेंड हो जाए, कि इस दे विच ही अपना कुछ क्लीयरेंस लैके असीं कुछ अपना किसी तरीके नाल काम शुरू करिए ओवरस्टे वालों का, क्यों ओवरस्टे वाले बंदे बहुत ज़्यादा ने, 1000 ने इन्हां दी एक फ्लाइट ते 2 फ्लाइटां 3 नानियां ने, इन्हां दे विच किस तरीके नाल असीं इन्हां नूं वापस भेजांगे ग्रुप बाय ग्रुप, ये असीं जल्दी तों जल्दी तुहानूं दस्सांगे। मैं तुहाडे सारयां अगे रिक्वेस्ट करना कि ये जिहड़ा यूट्यूब चैनल है इत्थे मैं तुहाडे लई बनाया, तुहाडा चैनल है ठीक है, ते अजे तक साडे कोल 1300 ही सबसक्राइब आए ने। तुसीं व्हाट्सएप नहीं, व्हाट्सएप ते कई वारी न्यूज़ नहीं डाली जांदी ना फॉरवर्ड हुंदी है, ये तुहानूं जदों भी न्यूज़ असीं कोई चाढ़ने आ जां अपलोड करने आ ये तुहाडे लई इंपॉर्टेंट न्यूज़ हुंदी, तुहाडे लई हुंदी है। ते हाँ कुछ मेरे वीर नई खबर उन्हां कोल पहुँचदी, हाँ हुण जिहड़ी फ्लाइट आई है ये फ्लाइट दे विच अज एक वीर आया कहिंदा मैनूं, मैं सतगुरु ट्रैवल नाल गया, उन्हां मेरी टिकट नहीं बुक कीती, तो मैं इस फ्लाइट के बारे एक महीना पहला तुहानूं दस्सिया कि फ्लाइट आ रही है, जिहड़े जिहड़े नाम दोगे तुसीं उन्हां दी ही बुकिंग होएगी, और जदों 150 बंदे या 175 बंदे की फ्लाइट, 150 बंदे की कंफर्मेशन जो ना आने तों बाद वह फ्लाइट की रिक्वेस्ट करनगे, जब फ्लाइट कंफर्म होएगी या बुकिंग तो बाद तो फिर तुहानूं असीं दूसरी वीडियो बना के दसने कि फ्लाइट किस दिन नूं आएगी, उहदा टाइम की है, उहदा प्राइस की है, रेट की है टिकट का, और क्वारंटीन आन जाण दा सारे तुहानूं असीं दसने जो भी डिटेल दे विच। ते वीर जी जब तुसीं सबसक्राइब नहीं करते चैनल तो तुहानूं न्यूज़ क्यों किस तरह मिलेगी, ये तुहाडा चैनल है लवलान दियां खबरां, लवलान दियां अगे फ्यूचर दे विच मैं दस्सिया कि हुण जिहड़े बंदे जा रहे ने जां आ रहे ने आन तों बाद असीं एक कमेटी बनावांगे लवलान दे विच कि साडियां जिहड़ियां आने वाली समस्या ने आने वाली प्रॉब्लम असीं एक कमेटी दे नाल ही हल करांगे कि जिहड़े साडी तू तू मैं एक दूजे नूं असीं खराब बोलने आ ये खत्म हो जाएगी, असीं एक बनांगे। एकता की बहुत जरूरत है लवलान दे विच अपने पंजाबी कम्यूनिटी दे लई, असीं चाहुंदे आ कि हुण मैं सारी कम्यूनिटी नूं जो अपने पंजाबी तों बगैर भी असीं सारे इंडियन एक हाँ, असीं सारे इंडियन एक होकर चलना, इत्थे लवलान दे विच एक दूजे दी मदद करना, हैल्प करना, समझना बहुत जरूरी है। जो भी वीडियो असीं अपलोड करने आ उहनूं बड़े
चंगे तरीके ना बड़े प्यार ना समझो कि मैं बहुत सारे वीर देखे ने कि मैं असी वीडियो अपलोड करने हैं तो उन्होंने पूछने भाजी असी ये तो वीडियो दस्या होने ही तुसी वीडियो सुनिया नहीं नहीं असी वो सुनिया नहीं तो असी वीडियो असी इन्ना टाइम अपना खराब करने काम छड़ने करने वीडियो यूट्यूब चैनल चलाना एक छोटी छोटी चीज़ नहीं है कि फेसबुक पर अपलोड कर दो नहीं यूट्यूब चैनल ने बहुत सारिया चीज़ा ने जो सानू एडिट करना पैंदा एडिट करने तो बाद सारा कुछ लिखना पैंदा अबाउट वीडियो दे विच ते सारे जिहड़े बहुत सारा चीज़ों का ध्यान रखना पैंदा असी मेहनत करने आ तो साडी मेहनत ते तुसी फिर दोबारा सानू कॉल करोगे वट्सएप ते कॉल करोगे हाँ बार बार कॉल करोगे कई बार असी बिजी होने तो बार बार ही कॉल करना अच्छी बात नहीं जो आंसर नहीं वीडियो कॉल होंदा तो उन्हों मैसेज छड़ दिओ असी जदों भी असी फ्री होंदे आ तुहानू रिप्लाई करांगे मेरा हर रोज़ 500-400 जिहड़ी कॉल आती है मैसेज आती है सी मैं हर किसी नूं कोशिश करना कि रिप्लाई करा आंसर करा और मैं हर किसी नूं जो भी उन्हां दी गल सुनना बड़े प्यार नाल उन्हां नूं एक्सप्लेन करना होप देना हौसला देना ये साडे लई बहुत जरूरी है हौसले की जरूरत है तो मैं तुहाडे अगे सारिआं अगे बेनती करना कि असी एक बन के रहिए यूट्यूब चैनल पर रहो दूसरियां इधर उधर खबरां जां दूसरे चैनल बाहर वाले चैनल तुसीं कोशिश ना करो तुहाडियां प्रॉब्लमां सारियां इत्थे हल हो रही हैं तुहाडे जो भी असी ये चैनल असी जो भी तुहाडियां वट्सएप ग्रुप भी होया जो भी प्रॉब्लम आ साडे नाल शेयर करो असी तुहाडियां अपनी पूरी कोशिश करांगे कि तुहाडियां प्रॉब्लम हल करे तुहाडे नाल खड़े होवांगे वाहिगुरू जी की खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।